मेरे दोस्तों को सलाम दे। वही थोड़ी दूर है घर मेरा, मेरे घर में है मेरी बूढ़ी माँ। मेरी माँ के पैर को छू के तू उसे अपने बेटे का नाम दे। ऐ गुजरने वाली हवा जरा मेरे दोस्तों, मेरे गुरबा, मेरे गाँव, मेरे दोस्तों को पयाम दे। आणि त्या पत्रामध्ये शेवट लिहिलेलं असावं, मैं वापस आ